हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। ये सुजुकी का बलेनो गाड़ी है। इसका फ्रंट टायर बैठा हुआ है। आप देख सकते हैं फ्रंट टायर बैठा हुआ है। चलिए इसको स्टेपनी चेंज करके दिखाते हैं किस तरीके से चेंज होता है पनी। ये 3 गो टूल्स देता है। ये 19 नंबर इंच से पहले नट को ढीला करेंगे। नट ढीला हो गया है। अब ये जक है। जक को किस जगह लगाया जाता है ये चीज बताते हैं। ये देखिए, ये बॉडी है, इसी जगह जक लगता है। पहले चक्का खोलने से पहले आप हैंड ब्रेक खींचना नहीं भूलिए। हैंडल को फंसाएंगे। ये हैंडल को फंसाएंगे, बिल्कुल उठाएंगे। देख रहे हैं धीरे धीरे करके चक्का उठ रहा है। इसी तरह घुमाइएगा, चक्का आपका उठ जाएगा। चक्का उठ गया है। चारों नट पूरा खोलेंगे। चारों नट खुल गया है। धीरे धीरे करके चारों नट खोलेंगे। अब टायर को बाहर निकालेंगे। चलिए इसको फिट करते हैं। मैक्सिमम इसको आप 80 किलोमीटर तक चला सकते हैं। उसके बाद ये क्या है कि टायर छोटा होता है। अब चारों नट फंसा लेंगे पहले। अच्छे से फंसाएंगे। अब 19 नंबर इंच से फंसाएंगे पहले अच्छे से। जब भी फंसाएंगे सामना सामने फंसाएंगे नट के। चलिए जब को डाउन करते हैं। सब डाउन होता है। अब इसका फाइनल टाइट करेंगे। जब भी टाइट करेंगे सामना सामने टाइट करेंगे। नट टाइट हो गया है। आप बताएं मैं वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।